अपनी हंसी को अवचेतन में कैद होने दो, शब्दों को अस्तित्व में विलीन होने दो, एहसासों को हृदय में समाहित होने दो, विवेक को आत्मा में अनुभूत होने दो। छाने दो हर तरफ प्रकृति का सौंदर्य, जीवन संगीत को संवर जाने दो। जब कूकती है कोयल, जब खिलते हैं फूल, जब भौरों का गुंजन उतरता हृदय में, उस अनकहे एहसास को छा जाने दो। लहरों की लय को बारिश की ताल पर मन का गीत सुना लेने दो। मत बांधो खुद को, अपने हृदय को, ईश्वर को खुद में समा जाने दो। ईश्वर को खुद में समा जाने दो। घर चाहे कैसा हो, उसके एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। घर चाहे कैसा हो, उसके एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। सूरज चाहे कितना भी दूर हो, सूरज चाहे कितना भी दूर हो, उसको घर आने का रास्ता देना। सूरज चाहे कितना भी दूर हो, उसको घर आने का रास्ता देना। कभी कभी छत पर चढ़कर तारे अवश्य गिनना। कभी कभी छत पर चढ़कर तारे अवश्य गिनना। हो सके तो हाथ बढ़ाकर, हो सके तो हाथ बढ़ाकर चांद को भी छूने की कोशिश करना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। भीगने देना बारिश में, भीगने देना बारिश में, उछल कूद भी करने देना। भीगने देना बारिश में, उछल कूद भी करने देना। हो सके तो बच्चों को एक कागज़ की किश्ती चलाने देना। हो सके तो बच्चों को एक कागज़ की किश्ती चलाने देना। अगर वो फुर्सत और आसमान भी साफ हो, अगर वो फुर्सत और आसमान भी साफ हो, तो एक पतंग आसमान में चढ़ाना। हो सके तो एक छोटा सा पेच भी लड़ाना। हो सके तो एक छोटा सा पेच भी लड़ाना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। अगर हो बांटना अपना दुख सुख, अगर हो बांटना अपना दुख सुख, करनी हो दिल की बातें। अगर हो बांटना अपना दुख सुख, करनी हो दिल की बातें, तो घर के पास पड़ोस जरूर रखना। तो घर के पास पड़ोस जरूर रखना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। अगर हो घर में बूढ़े माँ बाप हो दादा दादी, अगर हो घर में बूढ़े माँ बाप हो दादा दादी, थोड़ा सा वक्त उनके साथ गुजारना। थोड़ा सा वक्त उनके साथ गुजारना। हो सके तो उनके चेहरों की झुर्रियों में छिपी, हो सके तो उनके चेहरे की झुर्रियों में छिपी एक आधी कहानी पढ़ाना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। घर के सामने रखना एक वृक्ष, घर के सामने रखना एक वृक्ष। उस पर बैठे पक्षियों की बातें अवश्य सुनना। उस पर बैठे पक्षियों की बातें अवश्य सुनना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। घर के एक कोने में खुलकर हंसने की जगह रखना। नरेश मेहन, हनुमानगढ़, राजस्थान। अपनी खामियों की भीड़ में कुछ खूबियाँ नज़र आने लगी है। अपनी खामियों की भीड़ में कुछ खूबियाँ नज़र आने लगी है। उम्मीद मेरे साथ अभी ज़्यादा वक्त बिताने लगी है। बड़े दिनों के बाद अभी सच्चे से मुस्कुराना आ रहा है। एक पुराना घाव भी दिल को अजीब तरह से भा रहा है। बिना डरे खुश रहती हूँ और बिना डरे रो लेती हूँ। रास्ते मेरे अब दोस्त बन गए हैं, खो लेती हूँ बिना डरे। चेहरों में परे निशानों के साथ क्या जचने लगी हूँ मैं। चेहरों में परे निशानों के साथ क्या जचने लगी हूँ मैं। अब सपने अपने किसी भी जोर ज़बरदस्ती नहीं करती। अब अपने साथ किसी तरह की जोर ज़बरदस्ती नहीं करती। कहाँ पहुँचने के लिए कोई जल्दी भी नहीं करती। दुनिया दौड़ रहा है और मैं अपनी गति से चल रही हूँ। मुझे बहुत पसंद आ रहा है मैं जिस तरह से बदल रही हूँ। खुद पे शक की सारी परतें पिघल रही है धीरे धीरे। खुद पे शक की सारी परतें पिघल रही है धीरे धीरे। लड़खड़ाती मेरी हिम्मत संभल रही है धीरे धीरे। मैं अपना ध्यान अभी बहुत ज़्यादा रखने लगी हूँ। यकीन नहीं होता है दोस्तों, मैं खुद से अभी मोहब्बत करने लगी हूँ। हम सबके हिस्से में थोड़ी थोड़ी आई माँ, तेरे हिस्से में कुछ कम, मेरे हिस्से में कुछ ज़्यादा आई माँ। तेरे चेहरे पर कुछ ज़्यादा उभरी,
तो मेरे जहन में कुछ ज़्यादा उतर आई माँ। उनिंदे सपनों में भी हमारी ही बाट जोड़ती माँ। नजूमी से हमारी किस्मत बाँचती माँ। हमारी परेशानियों से निजात दिलाने बाबा पीरों के दरगाह भटकती माँ। कहाँ बाबरी मंदिर मस्जिद फिरती है, जबकि खुद ही ज़ियारत सी माँ। किसी को वसीयत में जेवर मिलने थे, किसी को मकान, मैं अकेली थी जिसको चाहिए थी माँ। बच्चों के हवाले बंगले करके अपने छोटे से घर में मुतमईन थी माँ। उनकी सरपरस्ती में घर में बरकत है, समेटे हैं जो पूरे घर को मुकद्दस दरख्त सी माँ। सौंधी रोटी और तड़के की चाय जैसी माँ, प्यार से पिरो दे सारे रिश्तों को वो बुनाई माँ। हम सब के हिस्से में थोड़ी थोड़ी आई माँ। हल्की हरारत में भी रसोई के सारे नुस्खे आजमा लेती। सिनेमा का कोई मंजर देखकर फूट फूट कर रोती। नाउमीदी के वक्त दुआ जैसी फलती माँ। उनकी पेशानी पर उम्र ने कुछ उकेरा तो है, पर आज भी बच्चों जैसी हंसती माँ। हमारे लिए कितनी ही तहकीरें सह लेती माँ। दुनिया के फरेब हस्ती से अनजानी माँ। कोई तान लेते हुए खुद मौसीकी लगती माँ। राग दरबारी दादर ठुमरी जैसी माँ। पाटा बेलन करछुल कढ़ाई माँ। हम सब के हिस्से में थोड़ी थोड़ी आई माँ। 24 पहरों ऑटो बसों की आपाधापी में खपती माँ। हमारी तरक्की के लिए खुद कितने फाके रखती माँ। इम्तिहान के दिनों में साथ रत जगह करती माँ। मेरे मुखालिफ की क्या औकात, तेरी दुआओं में वो शिद्दत है माँ। चूल्हे की चिमनी में कैद नहीं, बल्कि उन्मुक्त छंद है माँ। आलू के पराठे जैसी गरम और पूरन पोरी जैसी नरम माँ। बंगाली रसगुल्लों की चाशनी में भीगी माँ। ढेचा की चटनी सी तीखी तीखी माँ। गीता बाइबल कुरान अवेस्ता की पढ़ाई माँ। हम सब के हिस्से में थोड़ी थोड़ी आई माँ। पूजा की आरती या दरगाह की लुबान जैसी माँ। कुरान की आयत या मस्जिद की अजान जैसी माँ। कमरों में जब सुबह शाम धुआं करती माँ। सर पर जब हाथ फेरती तो दुआ सी लगती माँ। नए ज़माने के तरीक़ों में ढलने के लिए धीरे धीरे मोबाइल सीखती माँ। वो नदी जो खुद ही अपने रास्ते खोज लेती है, उस जैसी माँ। सरगम का 7वां सुर या खयाम की रुबाई माँ। हम सब के हिस्से में थोड़ी थोड़ी आई माँ। बचपन के दोहराए किसी सबक की तरह हरदम याद रहती है माँ। जीना मुहाल था तेरे बिना, पर देख जिंदा हूँ मैं माँ। जिंदगी के तल पहाड़े पढ़ते पढ़ते अपनी मासूमियत तेरे आंचल में छोड़ आई माँ। रोजगारे मजबूरी की खातिर देख तुझसे कितनी दूर निकल आई माँ। हम सब के हिस्से में थोड़ी थोड़ी आई माँ। तेरे हिस्से में कुछ कम, मेरे हिस्से में कुछ ज़्यादा आई माँ। तेरे चेहरे पर कुछ ज़्यादा उभरी तो मेरे जहन में कुछ ज़्यादा उतर आई माँ। हम सब के हिस्से में थोड़ी थोड़ी आई माँ। मेरे दोस्त, क्यों रोते हो? पेड़ तुम्हारे क्या लगते हैं? पेड़ का कटना तो सिर्फ पेड़ का कटना है, तुम्हारे कलेजे का कटना नहीं। अच्छा मुझे बताओ, कभी कटे पेड़ में दिखी है तुम्हें एक नोची हुई लाश? कभी जलते जंगल में से आई है तुम्हें चमड़ी जलने की बू? कभी सुनी है कटते हुए पेड़ों की चीख? कभी देखी है छटपटाहट डाली से घसीट कर ले जाए जा रहे पेड़ की? कभी भीगे हो उसके चारों ओर खड़ी झाड़ियों के आंसुओं से? मौत की सैया पर पड़े पेड़ से कभी पूछी है तुमने उसकी आखिरी इच्छा? नहीं ना। मेरे दोस्त, पेड़ हमारे लिए हैं लकड़ी का खंभा, फूलों का गमला, पत्तियों का गुच्छा, फलों का बादल। हमारे लिए पेड़ का कटना लकड़ी का कटना है, फूलों का गिरना है, पत्तियों का उड़ना है, फलों का सड़ना है। सच, हमारे लिए पेड़ का कटना सिर्फ पेड़ का कटना है। वरना उनकी तरह तुम्हें भी सुनाई पड़ती पेड़ों की निश्चल हंसी जब तुमने उसकी कमर पर कुरेदा था अपने नाम का टैटू। जिनका पेड़ों के साथ उठना बैठना है, जिन्हें पेड़ सुनाते हैं कविताएं प्रेम की, पेड़ पोंछते हैं जिनके आंसू, पेड़ बजाते हैं तालियां जिनके जन्मदिन पर, वे लोग बनते हैं पेड़ों के दोनों हाथ। लड़ते हैं आखिरी सांस तक उनकी रक्षा में, और अंत में पेड़ों से लिपट कर कट मरते हैं चुपचाप। चूं भी नहीं करते पेड़ों की तरह।
प्रकृति दोनों बाहें फैलाकर स्वागत करती है उनका कि 2 पेड़ आ रहे हैं। मेरे दोस्त, पेड़ हमारे लिए सिर्फ पेड़ है। पेड़ का कटना सिर्फ पेड़ का कटना है, अपने दोस्त का कटना नहीं। मैं पथिक अकेला राहों का, मैं पथिक अकेला राहों का, थी वृष्टि कलित छाई। मैं पथिक अकेला राहों का, थी वृष्टि कलित छाई। संग न मेरे मेरी काया, वो छाया बनाई। और अकिंचन में रहा खरा, और अकिंचन में रहा खरा, थे बंद द्वार सारे। थम जाएगा महाप्रलय ये, आए जो तू द्वारे। मेरे मनमानस में तो कांटे बिखरे मग के, व्यर्थ वेदनाओं के तम में स्वप्न जगाए जग के। झंझावातों के घेरे में कितनी चोटें खाई, संग न मेरे मेरी काया, वो छाया बनाई। है आशा कब नील निलय की, बस छाँव ढूंढता मन। सरिताएं अब थमती सी हैं, बहता है और गगन। हिय टूटा तब सम्मुख उसके, थे आंसू रातों में। हाँ वो कहते कहते कह गए अन्य हमें बातों में, लेकिन वो मंद बयारों सी सुवास मुझ तक लाई। संग न मेरी काया, वो छाया बनाई। था कामदेव सा भस्म पड़ा शिव सम्मुख धरनी पर, तब उस रति के इन यत्नों से आ पाया अवनी पर। माना कर्तव्य निभाने में लक्ष्मण सा ना मैं कहीं, पर जागता रहा जब तक मैं, जगती उर्मिला रही। त्यक्त रही जो कविता मेरी, त्यक्त रही जो कविता मेरी, वो भी उसने गाई। संग न मेरे मेरी काया, वो छाया बनाई। 15 दिवस बचे पूनम को, थी बिखरी निशा वहां। 15 दिवस बचे पूनम को, थी बिखरी निशा वहां। तम की घनी भूत वेला में थी वो ज्योत्सना कहाँ। इन खोजों के आयामों में मैंने उसको पाया। मैं जाने कितने जतनों पर उसके सम्मुख आया। बिखरे अंधेरों में मुझको, बिखरे अंधेरों में मुझको थी वो संध्या भाई। संग न मेरे मेरी काया, वो छाया बनाई, वो छाया बनाई। घर छोड़ते वक्त स्मृति के अंतिम बिंब में दरवाजे पर उदास मुस्कान लिए खड़ी अम्मा होती हैं। घर छोड़ते वक्त अम्मा से कहना होता है कि आते हैं, जाते हैं कहने से अम्मा नाराज होती हैं। ये कहने में कि आते हैं, लौटने तक छूट रहे ठिकाने के वहीं होने की निश्चितता बनी रहती है। भ्रम है यह निश्चितता, अपनी मूल प्रवृत्ति में अन्याय भी। अंततः मनुष्य सभ्यता की सचल इकाई है, लेकिन अम्मा इस इकाई की जनगणना से वंचित हैं। आपको यात्रा के लिए विदा करने वाले के अधिकार में भी यात्राएं हैं। हम जानते हैं कि अम्मा को कहीं नहीं जाना होता। हमारी चेतना में घर और अम्मा एक हैं। घर ईंट पत्थर का जड़ मकान है, लेकिन अम्मा कोई इमारत नहीं। अम्मा जीती हैं हमारी निर्भरताओं का जीवन। वो पैदा नहीं हुई थी हमारी निर्भरताओं के साथ। ये उन पर थोप दी गई एक प्रवृत्ति मात्र है, प्रवृत्ति जो महज छलावा है सुखकर होने की। जो औरतें नहीं जाती यात्राओं पर, बावजूद ये पता होने के कि नई मिट्टी से लीपे जा सकते हैं चूल्हे, वे बड़ी देर तक ताकती हैं मिट्टी के टूटे चूल्हों को। कभी किसी यात्रा के दौरान बस में पर्स से गिर पड़ी बिंदी की पत्ती उन्हें हफ्तों याद आती है। वहीं होने का सम्मोहन टूटता ही नहीं। रिजर्वेशन की सीट औरत को काम पर ले जाने के लिए है, यात्राओं के लिए नहीं। डरता है समाज कि यात्राओं में देख आए हर शहर की सड़क पर इतिहास के बही खाते से वे अपनी हिस्सेदारी खोज लाएंगी।
समाज में हक मांगती औरत बिगड़ैल होती है। बड़े शहरों के भव्य दफ्तरों के लंच टाइम में घर के खाने को याद करते हुए अम्मा कस दी जाती हैं चूल्हों से। हमने अम्मा के हिस्से के कितने लखनऊ दिल्ली बनारस लूटे हैं। मैंने अम्मा को घर से कहीं जाते किसी से कहते नहीं सुना कि आते हैं। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है पिता की भाषा। पिता मुझसे उतने बड़े हैं जितना गांव बड़ा होता है शहर से। एक नहर बड़ी होती है किसी नदी से, जो खेतों तक उतना ही पहुंचती है जितनी खेतों को उसकी ज़रूरत है। वे इतने बड़े हैं कि मेरी सभ्यता के शर्तिया साँचों में अट नहीं पाते, रह जाते हैं बाहर एक आदिम उदार हंसी के साथ। वही हंसी जो मेरे बाबा की हार चढ़ी फोटो पर एक क्षणिक याद की तरह अटकी है। बाबा तस्वीरों में कभी नहीं हंसते थे, पिता भी नहीं हंसते हैं। चाचा इस न हंसने वाली सभ्यता के नहीं थे, शायद इसलिए उनकी कोई हार चढ़ी तस्वीर नहीं है हमारे पास। इस पंक्ति को लिखते समय मुझे अचानक एहसास हुआ कि बाबा और चाचा के थे के बीच पिता बचे रह गए हैं इस है के साथ कि इस एकल है की कीमत उनको चुकानी है उम्र भर। पिता मुझसे उतने भावुक हैं जितने भावुक होते हैं पतझड़ के आने पर दरख्त। उनको गुलाब देखकर अम्मा याद नहीं आती, आती भी होंगी तो कह सकने की भाषा उनकी सभ्यता ने उनको नहीं दी। पिता पतझड़ के दरख्त हैं, उनके पास फूलों की भाषा नहीं है, लेकिन एक आवाज़ है जिस आवाज़ में वह चाचा की याद की सिसकियाँ दबा लेते हैं। अम्मा किसी डाकिये की तरह अगली सुबह बताती हैं कि क्यों आज पिता काम पर नहीं जाना चाहते थे, फिर भी गए। जिस आवाज़ में बाबा और चाचा की याद के लिए भाषा नहीं है, उसी आवाज़ में आज पिता ने मुझसे कुछ कहा। मेरी सभ्यता में उस आवाज़ की ध्वनि मेरी पीठ पर पड़ती चाचा की थपकी थी। हमारी बेटी, तुम हमारा अभिमान हो। सिर्फ इतना कहने के लिए पिता कुछ नहीं बोले, बस अपनी आवाज़ में गुनगुने पानी जितनी गर्मी ले आए। और मैं समझ गई आज मेरे पिता अपनी सत्ता की पहचान भूल चुके हैं। अब की बार बसंत आने पर हम चाचा की याद में मिलकर गाएंगे अपने गांव का कोई लोकगीत। पुष्प की माला, गुच्छ पुष्प के और पुष्पों के हार, पुष्प पे बैठी तितली करती वसुधा का श्रृंगार। पुष्प गले में डाल मनुज गाए विजय के गान। पुष्प सजाता मृत शरीर जब काल खींच ले प्राण। पुष्प पथ पर पड़े जब परम प्रभु के पांव। पुष्प सी पावन शबरी बैठी भवसागर की नाव। पुष्प गुच्छ भेंट कर प्रेमी पढ़े प्रीत के दोहे। पुष्प सजा केश में राधा नंदलाल को मोहे। पुष्प की खाट पर बैठा पत्थर जैसा तन। पुष्प समान चेहरे हैं पर कांटों जैसा मन। पुष्प सी कोमल बेटियां मिलता धतुरों सा सम्मान। पुष्प सी नन्ही बच्चियों के दैत्य नोचते प्राण। पुष्प सिखाते पुष्प बताते अद्भुत मानव ढंग। पुष्प वो तोड़े जाते जिनके सबसे सुंदर रंग। पुष्प सिखाते आज परिश्रम सुंदर होगा कल। पुष्प त्याग पश्चात ही बनता मीठा फल। पुष्प मोहे देव देवियाँ पुष्प ही मोहे संत। पुष्प कमल पर बैठ चतुर्मुख रचते शून्य अनंत। पुष्प नयन जो नित्य भजे रहे पुण्य निर्भय। पुष्प अक्षत हाथों में धर बोल हरि की जय। पुष्प अक्षत हाथों में धर बोल हरि की जय। मैत्रेयी गार्गी और विदुषी, मैत्रेयी गार्गी और विदुषी शान रही हिंदुस्तान की। रानी लक्ष्मीबाई ने रखी है आन भारत महान की। यहाँ नदियों के प्रचंड वेग भी, यहाँ नदियों के प्रचंड वेग भी गंगा यमुना कहलाते हैं। शक्ति का नाम ही नारी है, सदियों से लम्हे गाते हैं। एक अदद व्यक्तित्व में
एक अदद व्यक्तित्व में कितने रूप समाते हैं। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते, देवता भी वहीं ठौर पाते हैं, देवता भी वहीं ठौर पाते हैं। लेकिन ऐसे राम के भारत में रावण हर युग में आते हैं। द्रौपदी के चीर आज भी यूं तार तार हो जाते हैं, यूं तार तार हो जाते हैं। और युग परिवर्तन के इस दौर में अब तो कृष्ण भी नहीं आते हैं। ना मैं बात करती हूँ कश्मीर की, ना 21वीं सदी के विजन की, ना मैं बात करती हूँ नई तकनीकों के मिशन की। मैं बात करने आई हूँ बेड़ियों को तोड़ने की, एक बार फिर से यूं नदियों का रुख मोड़ने की। बेटी मार दी जाए जन्म से पहले, क्या ये नारी इतनी मजबूर है लड़कियां यूं ही जला दी जाए? क्या यही सजाए दस्तूर है? अरे उठो जगो आज फिर से, लालसाओं ने ललकारा है। सिंहनाद कर गरज उठो तुम, शक्ति के समक्ष सदा संसार हारा है। और दिखा दो दुनिया को कि चीर सकती आज भी जो उठा ले ये तलवार है। बेटी है घर में तभी मुकम्मल ये संसार है। मेहंदी वाले तेरे हाथों पर जब अपना नाम लिखा देखा, मेहंदी वाले तेरे हाथों पर जब अपना नाम लिखा देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई सपना देखा। तुम हृदय के तारों को छूकर यूं मंद मंद मुस्काती हो। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई अपना देखा। मेहंदी वाले तेरे हाथों पर जब अपना नाम लिखा देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई सपना देखा। अगली लाइन सुनिएगा कि तुम गीत बनी मेरे जीवन में, मैं सुर में तुम्हारे रहता हूँ। तुम गीत बनी मेरे जीवन में, मैं सुर में तुम्हारे रहता हूँ। बन जाऊं कहीं ना गीतकार, बस तुम्हें साधता रहता हूँ। तेरे चटक सुरीले नैनों में जब अपना प्यार छिपा देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई सपना देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई सपना देखा। अगली पंक्ति है कि तुम हाथ लिए मेरे हाथों को, यूं हिरनी जैसी चलती हो। तुम हाथ लिए मेरे हाथों को, यूं हिरनी जैसी चलती हो। चुप चुप रहती हो बातों से, बस आँखों से ही कहती हो। चुप चुप रहती हो बातों से, बस आँखों से ही कहती हो। मेरे हाथों में तेरे हाथों को जब मिलते खिलते हरा देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई अपना देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई सपना देखा। अगली पंक्ति है तुम मेरी एक कहानी हो, जिसमें तुम रानी हो। तुम मेरी एक कहानी हो, जिसमें तुम रानी हो। सिंचित कर दे उर अंतर को, तुम ऐसा अमृत पानी हो। सिंचित कर दे उर अंतर को, तुम ऐसा अमृत पानी हो। तेरे होठों की मुस्कानों में जब यादें अपनी भरा देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई सपना देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय, मानो कोई सपना देखा। अंतिम पंक्ति सुनिएगा कि तुम झील सी गहरी रातों में
यूं याद मुझे खूब आती हो। तुम झील सी गहरी रातों में यूं याद मुझे खूब आती हो। मेरे जीवन के उपवन में तितली बनकर मंडराती हो। मेरे जीवन के उपवन में तितली बनकर मंडराती हो। तेरे रोम रोम तेरे बालों में जब खुशबू अपनी घुला देखा, मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय मानो कोई सपना देखा। मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय मानो कोई सपना देखा। मेहंदी वाले तेरे हाथों पर जब अपना नाम लिखा देखा, मैं सच कहता हूँ प्राण प्रिय मानो कोई सपना देखा। रौंद दिए उन घरों को तुमने, सदियों से जहाँ बसेरा था। वो बुलडोजर की रात थी ऐसी जिसका न कोई सवेरा था। सुनकर चीख पुकार को उनकी वो जंगल भी तो रोया होगा। सोच रहा हूँ उस रात के बाद तू चैन से कैसे सोया होगा। भाग रहे थे मोर हिरण बंदर, जहाँ पलता परिवार था उनका। तुमने तो काटे पेड़ ही केवल, पर वो पूरा संसार था उनका। कैसे तुम निष्ठुर थे जो दया तनिक भी आई ना। दर्द से रोते मोरों को देख पहिए में ब्रेक लगाई ना। कलेजा सबका कांप गया देख हृदय विदारक तस्वीर को। याद रखना तुम आहें उनकी मिटा देंगी तुम्हारी तकदीर को। निकले होंगे कुछ बच्चे अंडों से और कुछ अंडों में जीवित होंगे। कुछ की आंखें बस खुली ही होंगी और कुछ के पंख अविकसित होंगे। पर बन के बेरहम कायरों सा कई घोंसलों को उजाड़ दिया। उन्हें तड़पाकर मारने से पहले तुमने अपनी ज़मीर को मार दिया। छीन कर उनका दाना पानी तुम करने अपना व्यापार चले हो। बेघर करके बेजुबानों को बसाने अपना संसार चले हो। बर्बर बन करते रहे तुम नित दिन ही उनकी हत्याएं। जंगल में तो वो रहते हैं पर वेश जंगली सा हैं तुमने बनाए। अरे शहरों में रहने वाले तुम में सभ्यता अभी तक आई ना। और सीख गए वो प्यार की भाषा, पर तुमने अहिंसा अपनाई ना। चाह नहीं महलों की उनको, बस जंगल और पहाड़ ही दे दो। नहीं मांगते वो धन और दौलत, पर जीने का अधिकार ही दे दो। जो हैं प्रकृति की सुंदर रचना, भेंट चढ़ते विकास के नाम है। कत्ल है करते स्याह रात में, क्या ये इंसानों की पहचान है। दानव बन चाहे तुम अति करना, चाहे तंत्र ये सारी अन्याय करेगी, पर कुछ भी शेष न बचेगा उस दिन जब प्रकृति अपना न्याय करेगी। जब प्रकृति अपना न्याय करेगी। जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव, जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव। याद आती है पुल पर पीपल की छाँव। याद आती है पुल पर पीपल की छाँव। गर्मी की छुट्टियों में चुपके से निकल के, गर्मी के छुट्टियों में चुपके से निकलते। तैरते थे नहर में जब नन्हे थे पाँव। जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव। याद आती है पुल पर पीपल की छाँव। कदे और काठी से डेढ़ पसली होकर भी, कदे और काठी
से डेढ़ पसली होकर भी काका के अखाड़े में सीखते थे दांव। जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव, याद आती है पुल पर पीपल की छाँव। ना कोई चिंता फिक्र, ना कोई डर भय, ना कोई चिंता फिक्र, ना कोई डर भय। पहलवान से भी लड़ जाते देता जब ताव, पहलवान से भी लड़ जाते देता जब ताव। जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव, याद आती है पुल पर पीपल की छाँव। चोरी के बेर आम और अमरूद के, चोरी के बेर आम और अमरूद के, बेजोड़ स्वाद होते थे बेजोड़ भाव, बेजोड़ स्वाद और होते थे बेजोड़ भाव। जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव, याद आती है पुल पर वो पीपल की छाँव। ना कोई जात पात, ना कोई धर्म मरम, ना कोई जात पात, ना कोई धर्म रमन। मखचुमिया के साथ चलाते थे कागज की नाव, मखचुमिया के साथ चलाते थे कागज की नाव। जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव, याद आती है पुल पर वो पीपल की छाँव। जब कभी एकांत में झपकती हैं आँखें, जब कभी एकांत में झपकती हैं आँखें, जेहन में तैर जाते सभी पुराने ठाव, जेहन में तैर जाते हैं सभी पुराने ठाव। जब से छोड़ आया मैं प्यारा सा गाँव, याद आती है पुल पर वो पीपल की छाँव।